अरे रुको रुको ड्राइवर रुको। अरे अरे ये देखो बच्चों, आज तो चारों मिनी ट्रैक्टर मिट्टी की लोडिंग करके जंगल के रास्ते से वापस आ रहे थे। लेकिन देखो देखो बच्चों, मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉलियां तो गायब ही हो गई। अरे अरे लगता है बच्चों मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉलियां जंगल में खो गई। अरे अरे बच्चों, हमें तो ट्रॉलियों को ढूंढने जाना पड़ेगा। चलो चलो बच्चों, हम मिनी ट्रैक्टर को लेकर जिस रास्ते से आए हैं हम उसी रास्ते जाते हैं और बच्चों मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉलियों को ढूंढ कर लाते हैं। चलो बच्चों, हम मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉलियों को ढूंढने के लिए जॉन डीरे ट्रैक्टर को लेकर जाते हैं और बच्चों फोर्ड ट्रैक्टर, स्वराज ट्रैक्टर और HMT ट्रैक्टर को यहीं पे खड़ा कर देते हैं। चलो चलो ड्राइवर, जल्दी जल्दी से जॉन डीरे ट्रैक्टर को उसी रास्ते लेकर चलो जिस रास्ते से तुम चारों मिनी ट्रैक्टर लेकर आए हो। अरे रुको रुको ड्राइवर रुको। अरे अरे देखो देखो बच्चों, यहाँ तो बहुत सुंदर सुंदर ट्रैक्टर गाड़ी मिट्टी में दबी हुई है। अरे अरे देखो बच्चों, इन ट्रैक्टर गाड़ी पर तो छोटे छोटे टायर पड़े हुए हैं। अरे अरे लगता है बच्चों ये टायर इन्हीं ट्रैक्टर गाड़ी के हैं। चलो चलो बच्चों, हम मिट्टी को साइड करके इन तीनों ट्रैक्टर गाड़ी को मिट्टी से बाहर निकालते हैं। चलो चलो बच्चों, हम पहले इनके टायरों को उठाकर साइड में कर देते हैं। चलो बच्चों, अब हम मिट्टी को साइड करके ट्रैक्टर गाड़ी को मिट्टी से बाहर निकालते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, ये तो बहुत ही प्यारा मैसी ट्रैक्टर है। देखो बच्चों, मैसी ट्रैक्टर के टायर कितने सुंदर है। अरे ये देखो बच्चों, मैसी ट्रैक्टर का तो टायर निकला हुआ है। ये देखो बच्चों, ये रहा मैसी ट्रैक्टर का टायर। चलो चलो बच्चों, अब हम जल्दी जल्दी से मैसी ट्रैक्टर के टायर की फिटिंग कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो मैसी ट्रैक्टर के टायर की फिटिंग कर दी। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे वाली ट्रैक्टर गाड़ी को भी मिट्टी से बाहर निकाल लेते हैं। ये देखो बच्चों, यहाँ तो मिट्टी में आयशर ट्रैक्टर दबा हुआ है। अरे अरे देखो बच्चों, ये आयशर ट्रैक्टर भी कितना सुंदर है। चलो चलो बच्चों, अब हम आयशर ट्रैक्टर के टायर को भी अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो आयशर ट्रैक्टर के टायर की फिटिंग कर दी। देखो बच्चों, आयशर ट्रैक्टर रेडी हो गया। चलो चलो बच्चों, अब हम इस ट्रैक्टर गाड़ी को मिट्टी से बाहर निकालते हैं। अरे अरे देखो बच्चों, इस ट्रैक्टर गाड़ी के टायर कितने सुंदर है। चलो बच्चों, हम जल्दी जल्दी से इस ट्रैक्टर गाड़ी को भी मिट्टी से बाहर निकाल लेते हैं। अरे अरे देखो देखो बच्चों, ये तो ब्लू कलर में न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर है। देखो देखो बच्चों, न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर कितना प्यारा है। लेकिन ये क्या बच्चों, न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर के तो सभी टायर पूरे हैं। फिर बच्चों, ये छोटा सा टायर किस गाड़ी का है? चलो चलो बच्चों, हम इस टायर की गाड़ी को यहाँ आगे ढूंढते हैं। अरे अरे देखो बच्चों, यहाँ तो 2 टायर और पड़े हैं। अरे अरे लगता है बच्चों इन दोनों टायरों की गाड़ियाँ मिट्टी में दब गई। चलो बच्चों, हम दोनों टायरों को उठाकर साइड करते हैं और बच्चों इस गाड़ी को मिट्टी से बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो ब्लैक कलर में ट्रक गाड़ी है। लेकिन देखो देखो बच्चों, ये दोनों टायर इस ट्रक गाड़ी के नहीं हैं। अरे देखो देखो बच्चों, ये टायर ट्रक गाड़ी का है। चलो चलो बच्चों, हम जल्दी जल्दी से ट्रक गाड़ी में टायर की फिटिंग कर देते हैं। देखो देखो बच्चों, हमने तो ट्रक गाड़ी के टायर की फिटिंग कर दी। चलो चलो बच्चों, हम ट्रक गाड़ी को यहाँ खड़ा कर देते हैं।
चलो बच्चों, अब हमें इन दोनों टायरों की गाड़ियों को ढूंढना है। चलो बच्चों, हम यहीं आगे देखते हैं। अरे अरे, देखो देखो बच्चों, यहाँ तो 2 ट्रैक्टर गाड़ी है। देखो बच्चों, येलो कलर में ट्रैक्टर और देखो बच्चों ग्रीन कलर में ट्रैक्टर। अरे अरे, देखो बच्चों, ये टायर भी येलो और ग्रीन कलर में है। देखो बच्चों, ये टायर तो इन्हीं गाड़ियों के हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम दोनों ट्रैक्टर गाड़ियों में टायर की फिटिंग कर देते हैं बच्चों। 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने तो दोनों ट्रैक्टर गाड़ी के टायर की फिटिंग कर दी। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। चलो ड्राइवर, अब आगे चलो। अरे रुको रुको ड्राइवर, रुको। अरे अरे, देखो देखो बच्चों, यहाँ तो कुछ है। अरे अरे, देखो बच्चों, ये तो छोटे छोटे 2 टायर पड़े हुए हैं। अरे अरे, देखो बच्चों, ये टायर ब्लैक कलर में कितने सुंदर है। अरे अरे, लगता है बच्चों इन टायरों की गाड़ियाँ यहाँ मिट्टी में दबी हुई है। देखो बच्चों, ये भी ब्लैक कलर में है। चलो चलो बच्चों, हम मिट्टी को साइड करके इन गाड़ियों को मिट्टी से बाहर निकाल लेते हैं। अरे अरे, देखो बच्चों, ये तो ट्रैक्टर और ट्रॉली है। देखो बच्चों, ब्लू कलर में ट्रैक्टर और ब्लैक कलर में ट्रॉली। लेकिन देखो बच्चों, इन ट्रैक्टर ट्रॉली के टायर तो पूरे हैं। फिर बच्चों, ये किस गाड़ी के टायर हो सकते हैं? चलो बच्चों, अब हम यहाँ पर भी देखते हैं। अरे अरे, देखो बच्चों, यहाँ पर भी ट्रैक्टर ट्रॉली है। देखो बच्चों, येलो कलर में ट्रैक्टर और ब्लैक कलर में ट्रॉली। देखो देखो बच्चों, हमें तो यहाँ मिट्टी के नीचे से 2 प्यारे प्यारे ट्रैक्टर ट्रॉली मिले। लेकिन बच्चों, हमें तो इनकी गाड़ियाँ यहाँ पर नहीं मिली। चलो चलो बच्चों, अब हम इनकी गाड़ियों को यहाँ आगे ढूंढते हैं। अरे अरे, देखो बच्चों, यहाँ तो बहुत ही सुंदर रंग बिरंगे टायर पड़े हुए हैं। अरे अरे, देखो बच्चों, यहाँ ये टायर किस गाड़ी के हो सकते हैं? चलो चलो बच्चों, हम इन टायरों को उठाकर साइड करते हैं। अरे देखो बच्चों, इन टायरों के नीचे तो कुछ है। चलो चलो बच्चों, हम मिट्टी को साइड करके देखते हैं यहाँ पर क्या है। अरे अरे, ये देखो बच्चों, यहाँ तो फैन है। अरे अरे बच्चों, ये फैन किस गाड़ी का हो सकता है? देखो बच्चों, यहाँ तो 1 2 3 और 4। बच्चों देखो, यहाँ तो 4 फैन है। अरे अरे बच्चों, चलो चलो, हम मिट्टी को साइड करके देखते हैं ये फैन वाली गाड़ी कौन सी है। अरे अरे, देखो बच्चों, ये तो हेलीकॉप्टर है। अरे अरे, देखो बच्चों, ये हेलीकॉप्टर कितना प्यारा है। अरे लगता है बच्चों, यहाँ पर भी मिट्टी के नीचे हेलीकॉप्टर ही होगा। चलो चलो बच्चों, हम जल्दी जल्दी से मिट्टी को साइड करके हेलीकॉप्टर को मिट्टी से बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों, यहाँ तो हमें मिट्टी के नीचे से 2 हेलीकॉप्टर मिले हैं। अरे अरे, देखो बच्चों, इन दोनों हेलीकॉप्टर के तो टायर भी नहीं हैं। अरे बच्चों, हमें जो पीछे छोटे छोटे टायर मिले थे, ये देखो बच्चों, ये टायर इन्हीं हेलीकॉप्टर के हैं। चलो चलो बच्चों, हम जल्दी जल्दी से हेलीकॉप्टर के टायर की फिटिंग कर देते हैं और बच्चों दोनों हेलीकॉप्टर को रेडी कर देते हैं। देखो बच्चों, हमने तो दोनों हेलीकॉप्टर के टायर की फिटिंग कर दी। लेकिन देखो
बच्चों, हमें तो इन रंग बिरंगे टायरों की गाड़ियाँ यहाँ नहीं मिली। चलो चलो बच्चों, हम इन टायरों को ट्रैक्टर की छतरी पर रख लेते हैं, क्योंकि बच्चों हमारे पास ट्रॉली तो है नहीं। चलो चलो बच्चों, हम इनको ट्रैक्टर की छतरी पर रखकर आगे लेकर चलते हैं। क्या पता बच्चों हमें इनकी गाड़ियाँ आगे मिले। चलो चलो ड्राइवर, ट्रैक्टर गाड़ी को ध्यान से चलाना। ट्रैक्टर की छतरी पर टायर रखे हुए हैं। अरे अरे देखो देखो बच्चों, 2 टायर तो ट्रैक्टर की छतरी से नीचे ही गिर गए। चलो बच्चों, हम फिर से इन टायरों को रख लेते हैं और आगे चलते हैं। चलो ड्राइवर। अरे रुको रुको ड्राइवर, रुको। अरे अरे देखो बच्चों, यहाँ तो मॉन्स्टर कारें खड़ी हुई है। अरे अरे देखो देखो बच्चों, इन मॉन्स्टर कार के भी टायर रंग बिरंगे हैं। अरे अरे लगता है बच्चों जो हमारी ट्रैक्टर की छतरी पर टायर पड़े हुए हैं बच्चों, वो इन्हीं मॉन्स्टर कार के हैं। चलो चलो बच्चों, हम छतरी से मॉन्स्टर कार के टायर को नीचे उतारते हैं। चलो चलो बच्चों, हम देखते हैं ये रंग बिरंगे टायर इन्हीं मॉन्स्टर कार के हैं या नहीं। अरे अरे देखो देखो बच्चों, यहाँ मॉन्स्टर कार के साथ में तो मिट्टी में गाड़ियाँ दबी हुई है। चलो चलो बच्चों, हम पहले इन मॉन्स्टर कार के टायर की फिटिंग करते हैं, फिर बच्चों हम इन तीनों गाड़ियों को मिट्टी से बाहर निकालेंगे। ये देखो बच्चों, हम सबसे पहले ऑरेंज कलर की मॉन्स्टर कार के टायर की फिटिंग करते हैं। चलो चलो बच्चों, हम देखते हैं इनमें से ऑरेंज। चलो चलो बच्चों, हम देखते हैं इस मॉन्स्टर कार का टायर कौन सा है। ये देखो बच्चों, ये रहा मॉन्स्टर कार का टायर। चलो बच्चों, अब हम जल्दी से मॉन्स्टर कार के टायर की फिटिंग करते हैं। देखो बच्चों, हमने तो मॉन्स्टर कार को रेडी कर दिया। चलो बच्चों, अब हम दूसरी मॉन्स्टर कार के टायर की फिटिंग करते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो दूसरी मॉन्स्टर कार के टायर की फिटिंग कर दी। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे वाली मॉन्स्टर कार के टायर की फिटिंग करते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो 3 मॉन्स्टर कार के टायर की फिटिंग कर दी। चलो चलो बच्चों, अब हम ग्रीन वाली मॉन्स्टर कार के टायर की फिटिंग कर देते हैं और बच्चों सभी मॉन्स्टर कार रेडी हो जाएगी। देखो बच्चों, हमने तो सभी मॉन्स्टर कार को रेडी कर दिया। चलो चलो बच्चों, अब हम यहाँ मिट्टी को हटाते हैं और देखते हैं बच्चों यहाँ पर कौन सी गाड़ियाँ दबी हुई है। अरे ये देखो बच्चों, ये तो हमारे मिनी ट्रैक्टर है। देखो बच्चों, ये हमारा फार्म ट्रैक्टर है। पर देखो देखो बच्चों, हमारे फार्म ट्रैक्टर के तो टायर भी नहीं है। चलो चलो बच्चों, हम पहले इन गाड़ियों को मिट्टी से बाहर निकालते हैं, फिर बच्चों हम इनके टायर को भी ढूंढेंगे। ये देखो बच्चों, ये तो हमारा सोनालिका ट्रैक्टर है। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे वाली गाड़ी को भी मिट्टी से बाहर निकाल लेते हैं। ये देखो बच्चों, ये तो हमारा HMT ट्रैक्टर है। अरे बच्चों देखो, HMT ट्रैक्टर की तो छतरी ही अलग हो गई। चलो चलो बच्चों, हम HMT ट्रैक्टर की छतरी को अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो HMT ट्रैक्टर की छतरी को अटैच कर दिया। चलो चलो बच्चों, अब हम इन तीनों मिनी ट्रैक्टर के टायर को ढूंढते हैं। चलो चलो। अरे अरे देखो देखो बच्चों, अरे देखो बच्चों, ये रहे मिनी ट्रैक्टर के टायर। चलो चलो बच्चों, हम इन टायरों को उठाकर
जल्दी से मिनी ट्रैक्टर में टायर की फिटिंग कर देते हैं। वन, टू, थ्री। ये देखो बच्चों, हमने तो तीनों मिनी ट्रैक्टर के टायर की फिटिंग कर दी। चलो चलो बच्चों, अब हम जॉन डियर ट्रैक्टर को लेकर आगे चलते हैं। बच्चों, हमें तो हमारे मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉलियों को ढूंढना है। चलो चलो ड्राइवर, अब आगे चलो। अरे रुको रुको ड्राइवर, रुको। अरे अरे देखो देखो बच्चों, यहाँ मिट्टी के नीचे से दो गाड़ी दबी हुई है। अरे अरे देखो बच्चों, यहाँ तो रेड कलर में और देखो बच्चों यहाँ ऑरेंज कलर में। चलो चलो बच्चों, हम मिट्टी को साइड करके इन गाड़ियों को मिट्टी से बाहर निकालते हैं और देखते हैं बच्चों ये कौन कौन सी गाड़ियाँ हैं। अरे अरे देखो बच्चों, ये तो आशा ट्रैक्टर है रेड कलर में। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे देखते हैं। अरे बच्चों देखो, ये तो मॉन्स्टर ट्रैक्टर है ऑरेंज कलर में, कितना प्यारा। देखो देखो बच्चों, हमने तो दोनों ट्रैक्टर गाड़ी को मिट्टी से बाहर निकाल लिया। चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। चलो चलो ड्राइवर, अब आगे चलो। अरे रुको रुको ड्राइवर, रुको। अरे अरे ये देखो बच्चों, ये रही हमारी ट्रॉलियाँ। अरे अरे देखो बच्चों, ट्रॉलियाँ तो जंगल के बीचों बीच खड़ी हुई है। देखो बच्चों, हमारी ट्रॉलियाँ तो यहाँ पर रह गई। चलो चलो बच्चों, अब हम ट्रॉलियों को लेकर मिनी ट्रैक्टर के पास चलते हैं बच्चों। चलो चलो। ये देखो बच्चों, हम तो ट्रॉलियों को लेकर मिनी ट्रैक्टर के पास पहुँच गए। चलो चलो बच्चों, अब हम ट्रॉलियों को मिनी ट्रैक्टर में अटैच कर लेते हैं। चलो बच्चों, हम सबसे पहले जॉन डियर ट्रैक्टर की ट्रॉली को अटैच करते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली को अटैच कर लेते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम स्वराज ट्रैक्टर की ट्रॉली को अटैच करते हैं। चलो बच्चों, अब हम फोर्ड ट्रैक्टर की ट्रॉली को अटैच कर लेते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो चारों मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली को अटैच कर लिया। चलो चलो बच्चों, अब हम मिनी ट्रैक्टर को लेकर इस जंगल से चलते हैं। चलो चलो ड्राइवर, बाय बच्चों।